भारतीय सेना का एक जवान प्लेन से घर जा रहा होता है। प्लेन बर्फीले तूफान से गुजर रहा होता है। तभी एक विंग से कुछ टकरा जाता है और उसमें लीक शुरू हो जाता है। पायलट चेतावनी देता है कि इंजन नंबर 2 बंद हो सकता है और इमरजेंसी लैंडिंग की तैयारी करें। सभी लोग घबरा जाते हैं। फिर जवान सीट से उठकर कैबिन क्रू से बोलता है कि वह विंग तक जाएगा और रिसाव रोकेगा। जवान फिसलते हुए विंग के पास पहुंचता है और टेपिंग से रिसाव रोकता है। फिर पायलट सेफली प्लेन लैंड करता है। सभी की जान बच जाती है, लेकिन जवान को किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।